अस्सलाम वालेकुम। अब ये है मेरे पास थाई मलबरी का पौधा। ये देखें कितना छोटा सा है, उस पर फूल और फल का देखें, फल का ये फल कितने हैं इसके ऊपर लगे हुए। ये कुछ इसमें पक भी गए हैं फूल, लेकिन मिठास नहीं होती, धूप सख्त नहीं है तो इस वजह से इसमें मिठास कम है।